गॉड ब्लेस यू। क्यों बोलते हैं? छींकने पर गॉड ब्लेस यू क्यों बोला जाता है? सो मुझे क्यूरियोसिटी हुई तो मैंने इसके बारे में सर्च की, तो जो सबसे फेमस थ्योरी मुझे दिखी दैट इज कि हमारा रोम शहर एक यूरोप में जहां पर ब्यूबोनिक प्लेग फैल गया था और उसका मेन सिम्टम्स था छींकना, स्नीजिंग। तो वहां के जो फेमस सेंट थे पॉप ग्रेगोरी वन, उन्होंने लोगों को ये सजेस्ट किया कि एज अ प्रेयर जब कोई पर्सन वहां पर उस टाइम पे छींकता था तो हम उसके लिए शॉर्ट में एक प्रेयर कर सके, जिसके लिए हम आज भी बोलते हैं गॉड ब्लेस यू। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू।